हाय दोस्तों, मेरा नाम अली राजभर है। आप लोगों को साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके बताऊंगा। अभी आप लोग देख रहे हैं मेरे वीडियो में ये साउंड इफेक्ट चल रहा है। देख लिए आप लोग ये साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करेंगे। चलिए वीडियो में बताते हैं। इससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पे। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करिएगा, और आप लोग कमेंट कीजिए तभी तो हम बनाएंगे वीडियो के। आप लोगों को अगले स्टेप किस चीज़ पे बनाना है, आप लोग कमेंट बाय करिए करो। तो साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के बाद इसको चलते हैं गूगल पे। गूगल पे जाने के बाद आपको डालना है माई स्टैंड। माई स्टैंड आ गया। इसके बाद देखो ये पहला ही लिंक को आपको क्लिक करना पड़ेगा। इसको क्लिक करने के बाद देखो भाई इतना साउंड आ गया। अभी आप लोग कोई भी प्ले करके देखिए। देखो देखो भाई अभी मुझे ये डाउनलोड करना है तो इसको क्लिक करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर देख रहे डाउनलोड MP3। आप लोग ऐसी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं साउंड इफेक्ट को। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए। चलिए अब मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके बाय।